काम की बात में आपका स्वागत है। इस मौसम में खांसी जुकाम हो जाए तो प्रेगनेंसी की अवस्था में क्या करें? घबराएं नहीं, थोड़े बहुत घरेलू इलाज आप कर सकते हैं। जैसे कि फ्रिज का ठंडा पानी नहीं पीना है, नॉर्मल नल का पानी, साफ पानी पीजिए। हल्का गुनगुना पानी आप ले सकते हैं। गर्म पानी में नमक डाल के उसे गरारे कीजिए। गर्म उबलते पानी में विक्स डाल के उसकी भाप लीजिए। स्टीम लेने से सब कुछ बहुत अच्छा रहता है। रात को अपने कान ढककर सोएं, यानी कि कोई स्कार्फ बांध के सोएं, या पैरों में भी अगर आपको लगता है तो आप मोजे पहन सकते हैं। इससे ज़्यादा सर्दी खांसी हो तो प्लीज़ अपने डॉक्टर की सलाह लें। हम हमेशा आपके साथ हैं।